पेश किया जाता है। ठीक है, तो हम देखते हैं कि आगे चल के इसमें ये मैंने वो टेबल जरा उसको जरा उसमें मैंने कर दिया था कि भाई अगर उसमें समझ ना आए तो किसमें ये वाला यस म्यूकोसिलरी ट्रांसपोर्ट है ना जी, उसके जरिए सीलिया की मूवमेंट बेहतर होगी तो म्यूकस की ट्रांसपोर्टेशन बेहतर होगी। यहां तक मेरे साथ है जकी साहब? अच्छा, नॉर प्लस एजिवा रिक्विकली इसकी कंपोजिशन देखते हैं। नॉरफ्लॉक्सासिन है 20% है, माइनोफाइलिन है और गुआफेंसिन है। माइनोफाइलिन 8% है, ये ठीक लिखी है मैंने कंपोजिशन। और गुआफेंसिन 20% है, ये एंटीबायोटिक है। माइनोफाइलिन ब्रोंकोडायलेटर है और गुआफेंसिन अच्छा। नॉरफ्लॉक्सासिन जो है ये एक फ्लोरोक्विनोलोन है, इसका ताल्लुक एंटीबायोटिक के किस ग्रुप से है जी? फ्लोरोक्विनोलोन से। और इसको फ्लोरोक्विनोलोन क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके स्ट्रक्चर में एक फ्लोरीन का बॉन्ड है। ओके, इसके स्ट्रक्चर में एक फ्लोरीन का बॉन्ड मौजूद है। ठीक है, इसका जो मोड ऑफ एक्शन है वो वेरी सिंपल, इस तस्वीर से परेशान नहीं होना। ठीक है, सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है। ठीक है, ये जो फ्लोरोक्विनोलोन्स हैं ये बेसिकली डीएनए सिंथेसिस इनहिबिटर्स हैं। ठीक है, इनको कहा जाता है डीएनए सिंथेसिस इनहिबिटर्स। ठीक है, या डीएनए इनहिबिटर। ठीक है, होता ये है कि जो डीएनए है आमतौर पर ये एक, जैसे कल भी डॉक्टर साहब ने बताया कि ये डबल स्ट्रैंड की शक्ल में मौजूद होता है। डबल स्ट्रैंड की शक्ल में, ठीक है, ये डबल स्ट्रैंड की शक्ल में मौजूद होता है। और ख़ास तौर पर जब नए सेल्स बनने होते हैं ना जी, अभी ये वाली बहस अभी ख़त्म नहीं हुई म्यूको वाली। ठीक है, ये जस्ट अभी मैं अपनी वो चीज़ें बना रहा हूँ। ठीक है, फिर मैं आगे उसके ऊपर करूँगा। ये एंटीबायोटिक चूँकि आ गई, इसको पहले बता देते हैं। ठीक है, तो हमने कल देखा था कि जी वो हमारा जो डीएनए है वो डबल स्ट्रैंड की शक्ल में मौजूद होता है। और जब भी नए सेल्स बनने होते हैं तो नए सेल्स बनने के लिए ये अलग-अलग होता है, ठीक है, खुल जाता है। लेकिन खुदा ताला की कुदरत ये है, और ये सारा जो डीएनए है ये क्रोमोसोम्स के अंदर जो है ना जी, क्रोमोसोम्स के अंदर होता है। और ये सुपर क्वाइल्ड होता है। इसको कहते हैं सुपर क्वाइल्ड। रस्सी वटो ना तो उन्हें वटदे जाओ, वटदे जाओ, वटदे जाओ। सुपर क्वाइलिंग उसको कहते हैं। ठीक है, सुपर क्वाइलिंग कि वो बहुत टाइट होता है। उसकी वजह ये है कि अगर इसको आप खोले ना जी, इसकी लंबाई इतनी ज्यादा है ना, इसकी लंबाई सेल के स्ट्रक्चर से भी ज्यादा है। तो क्या करता है, सेल जगह थोड़ी है उसके पास, ज्यादा मटेरियल उसको स्टोर करना है, ज्यादा इंफॉर्मेशन, तो वो सुपर क्वाइल करता है, जितना उसको गुच्छा मुच्छा करके वो प्रेस करता है। ठीक है, और जब इसने खुलना होता है सुपर क्वाइलिंग में, इसको खोलने के लिए एक एंजाइम काम करता है जिसको हम कहते हैं टोपोआइसोमेरेज। टोपोआइसोमेरेज 4 इसको कहते हैं, लेकिन इसका एक और नाम भी है, घबराना नहीं है, डीएनए गायरेज इसको कहते हैं। ठीक है, इस सुपर क्वाइलिंग को खोलने के लिए जो एंजाइम इस्तेमाल होते हैं उनको टोपोआइसोमेरेज भी कहा जाता है, आइसोमेरेज, और डीएनए गायरेज भी कहा जाता है। ठीक है, तो अगर ये टोपोआइसोमेरेज 4 भी लिखा हो तो उसका यही मतलब है। ठीक, तो क्विनोलोन जो है, जो फ्लोरोक्विनोलोन फॉर एग्जांपल जो हमारी प्रोडक्ट के अंदर नॉरफ्लॉक्सासिन है, वो इस एंजाइम को इनहिबिट करती है इस जगह पर। ठीक है, और बैक्टीरिया का जो डीएनए सुपर क्वाइलिंग से खुल रहा था वो नहीं, प्रोसेस को कंप्लीट नहीं होने देती, जिसकी वजह से नया डीएनए नहीं बनता, नए सेल्स नहीं बनते। ठीक हो गया। डीएनए को खुलने के लिए जो उसकी सुपर क्वाइलिंग है, एक मिनट इमरान भाई, उसको खोलने के लिए, उसकी सुपर कॉइलिंग को खोलने के लिए टोपोआइसोमेरेज या डीएनए गायरेज की जरूरत है।
ठीक है। हाँ, और अगर वो उसको बाइंड करती है जनाब हमारी फ्लोरोक्विनोलोन या नॉरफ्लॉक्सासिन। जी इमरान भाई, इसका मतलब ये बैक्टीरियोस्टैटिक है नहीं, हाँ किसी हद तक बैक्टीरियोस्टैटिक है, लेकिन ये याद रखिएगा, ऑल बैक्टीरियोस्टैटिक्स आर बैक्टीरियोसिडल एज वेल एट हाई कंसंट्रेशंस, नंबर 1। नंबर 2, जब आप एक सेल की प्रोडक्शन को रोक देते हैं, आगे फर्दर उसके डीएनए को रोक देते हैं, तो ये भी बैक्टीरियोसिडल इफेक्ट की तरफ लेके जाता है। फ्लोरोक्विनोलोन्स को जनरली बैक्टीरियोसिडल क्लास में रखा जाता है, बैक्टीरियोस्टैटिक में नहीं रखा जाता। लो कंसंट्रेशन पे थोड़ी जो लो कंसंट्रेशन के ऊपर वो एंटीबायोटिक्स भी जो बैक्टीरियोसिडल इफेक्ट रखती है वो भी बैक्टीरियोस्टैटिक है। मैं बात समझे मेरी? लो कंसंट्रेशन के ऊपर वो एंटीबायोटिक्स जो बैक्टीरियोसिडल इफेक्ट रखती है वो भी बैक्टीरियोस्टैटिक, क्योंकि वो उतनी काफी नहीं है, नुकसान काफी नहीं है। ठीक है, तो सिंपल अगर हम इसको समराइज करें तो डीएनए गायरेज एंजाइम बैक्टीरिया के डीएनए की सुपर कॉइलिंग को ओपन करने के लिए दरकार होता है। तो नॉरफ्लॉक्सासिन जो है ये डीएनए गायरेज एंजाइम और डीएनए के दरमियान बने कॉम्प्लेक्स को तोड़ देता है, ठीक है, जिसकी वजह से ये उसका डीएनए नहीं बन पाता और आगे उसकी जो प्रोडक्शन है या उसके सारे फेल है वो सारे खराब हो जाते हैं। ठीक है जी, हाँ जी। अब आते हैं हम आपके सवालों की तरफ ना। गुआफेंसिन की थोड़ी सी पहले हिस्ट्री देख लेते हैं। गुआफेंसिन जो है ना ये एक नेचुरल प्रोडक्ट है, इसको तकरीबन 1500 साल कबल से लोग इस्तेमाल करते चले आ रहे हैं। ठीक है, ये एडिशनल इंफॉर्मेशन है। ठीक है, अमेरिका के अंदर इसका इस्तेमाल होता था, सांस की बीमारियों में इसको इस्तेमाल करते थे। आजकल इसका इस्तेमाल ह्यूमंस के अंदर जो है ना सिर्फ ब्रोंकोडायलेटर के तौर पर है बल्कि एंटी एलर्जिक, सॉरी ये ब्रोंकोडायलेटर गलत लिखा गया है, ये वो लिखना था एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे है, ये इसको यार नोट ना कीजिएगा, है एंटी एलर्जिक और एंटी एस्थेमिक के तौर पर किया जाता है। ठीक है, एस्थमा होता है ना, दमा हो जाता है लोगों को। अच्छा, ये उसका प्लांट है ना जहाँ से गुआफेंसिन को लिया जाता है, फूलों से और प्लांट से भाई ये तो घरों में ये वही वाला है। ये मुझे नहीं पता, नहरों के ऊपर नहरों में आ जाता है। आई डोंट नो, मुझे इसका नाम नहीं पता। पहले इसका तरीकाकार देख लेते हैं कि ना सिर्फ ये रतूबतों के खराज को कम करता है, गाढ़ेपन को ख़त्म करता है, जिससे बलगम का खराज बेहतर होता है, जिसकी बिना पर इसको एक्सपेक्टोरेंट या बलगम आवर दवा भी कहा जाता है। ठीक है, अच्छा अब इसका ज़रा मोड ऑफ एक्शन समझने की कोशिश करते हैं। ये मोड ऑफ एक्शन जो है ये भी मैंने एक रिसर्च पेपर से लिया जिसमें कोई मतलब उसमें बड़ा लंबा चौड़ा उसका लिखा हुआ था, लेकिन और ये मैं आपको बताता हूँ, जैसे कल आज सुबह सदाम साहब बता रहे थे कि बहुत सारी चीज़ों के एग्जैक्ट मोड ऑफ एक्शंस नाउन नहीं है, पता नहीं है। ठीक है, लेकिन जो राइटर लिखता है ना इस मोड ऑफ एक्शन वो कहता है कि ये पॉसिबल मोड ऑफ एक्शंस है। ठीक है, जब इसके मोड ऑफ एक्शन को आप भी पढ़ेंगे गूगल के जरिए तो वो पहली लाइन ये लिखी होगी कि एग्जैक्ट मोड ऑफ एक्शन इज अननोन, लेकिन बहरहाल हम समझते हैं कि ये ऐसे ऐसे काम करती है। अगर गुआफेंसिन आप देंगे तो गुआफेंसिन जो है ये जारी बात है ओरली देंगे ना, हाँ जी, पानी में देंगे और वो जाएगी उसके स्टोमक के अंदर। ठीक है, क्रॉप में जाएगी या उसके डाइजेस्टिव सिस्टम में जाएगी, वहां से वो जज़ब हो जाएगी, एब्जॉर्ब होगी। ठीक है, एब्जॉर्ब होने के बाद वो एक नर्व है जिसको हम वागस नर्व कहते हैं। ये जो डॉक्टर्स हैं इनको तो शायद पता हो, वागस नर्व जो है वो कह लें कि बॉडी के अंदर सबसे बड़ी नर्व है। ठीक है, मेदे से वो जाती है, दिमाग तक जाती है, ब्रेन तक जाती है। ठीक है, एक नर्व है। ठीक है, तो नर्व को हम क्या कहते हैं जी उर्दू में? नहीं, नाड़ नहीं कहते, पट्ठा से पट्ठा उजलात को कहते हैं। नर्व को क्या कहते हैं यार? नस। यस, नस जा। तो एक नस है, ठीक है, जिस्म के अंदर एक ये जो वहां से गुआफेंसिन, अब देखिएगा दोबारा तीसरा स्टेप था, बिल्कुल सिंपल है कि गुआफेंसिन जब पढ़ने लिया तो इट विल बी एब्जॉर्ब फ्रॉम द स्टमक और ये एक्टिवेट करेगा उस वागस नर्व को। वागस नर्व जो है ये जिस्म की सबसे बड़ी नस है। ठीक है ना, वागस क्या क्या कहते हैं से? वागस। ठीक है, वागस नर्व। ठीक है,
तो ये क्या करती है, वहां जब ये एक्टिवेट होती है ये वाली, ये क्या करती है, इसका काम ये है कि इट विल स्टिमुलेट सेल्स इन रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट टू प्रोड्यूस मोर म्यूकस। मैं आसान पे आ रहा हूँ, आसान तरीका, चलो नहीं मैं चलो और सिंपल कर देता हूँ। देखो मेरी बात सुनो, यहाँ इसको बना देते हैं इस्लाम साहब, वो भी आसान ही था यार वैसे। चलो ये देखो, इधर देखो, मैदे से जज़ब होती है और वागस नर्व जो है ना जी, वागस नस उसको एक्टिवेट करती है। ये है जो दिमाग में जा रही है, हाँ, यानी वो वागस नर्व जो है उस वो मैदे से जा रही है, ठीक है, और वो डिफरेंट बॉडी पार्ट से होते हुए जाती है, ठीक है। उसके जरिए ये क्या करती है कि जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसके सांस के जो निजाम है उसको एक्टिवेट करती है कि भाई आप ज्यादा म्यूकस पैदा करें, यानी ये म्यूकस को ज्यादा प्रोड्यूस करवाती है। एक्सपेक्टोरेट है ना, हमने देखा था ना कि उनका काम क्या है। डॉक्टर साहब हम ये ऐसे कह सकते हैं कि जब हम इसको पीने वाले पानी में परिंदे को पिलाते हैं जी, तो ये उसके मैदे में जाती है जी, मैदे में जाने के बाद मैदे में मौजूद जो वैगस नर्व है उसको एक्टिवेट करती है और वो फिर दिमाग को वैगस नर्व ये पैगाम भेजती है कि तुम आगे रेस्पिरेटरी सिस्टम से ये कहो कि उसके जो म्यूकस पैदावार करने वाले खुलिए हैं वो ज्यादा म्यूकस पैदा करें। यस सर ये मुझे खुद नहीं जाती, मैसेज देती नहीं, दिमाग के जरिए मैसेज आता है, स्टिमुलस उधर से आता है जी। जो ये मैं कह सांस की वो जा आपको अगर डॉक्टर तलाल साहब एक चूड़ी काटेंगे ना तो पहले आपको जो पेन होगी ना जी उसका मैसेज आपके ब्रेन के पास जाएगा, ठीक है। ब्रेन उसको प्रोसेस करेगा और फिर आपके मसल्स को मैसेज भेजेगा कि यहाँ से आपको कोई चीज़ जो हो जा रही तो आप पीछे हो जाओ। नहीं और ये यस यस ही है, और ये काम माइक्रो सेकंड्स में होता है, माइक्रो सेकंड्स। नहीं होती नहीं वेगस ना ना पेरिफेरल रिफ्लेक्स भी होता है, ये जो स्पर्शन होता है ना, ये उस प्रोसेस का नाम है जो आप अपना हाथ एकदम पीछे खींचते हो, ये वो ठीक है। ये बाकी इसी तरह कि हमारे बॉम्बे का है जो ना फैक्ट्री मालिक है, उसकी भी जो दिमाग की नस है मुंह खुराक अंदर लेने की सलाहियत नहीं है उसमें, तो यहाँ पे खुराक की नाली लगी है जिससे जो है ना लिक्विड चीज़ें उसको दी जाती हैं। जबरदस्ती उसको दिमाग सारी बॉडी का सरदार है ना, हर चीज को कंट्रोल करता वो है। सिर्फ वो ये सिग्नल नहीं देता जिसकी वजह से ना वो खोल के अंदर आपको लेके पता जाता है ये जो चाइनीज साल्ट है, पता नहीं उसका क्या नाम है, डॉक्टर चाइनीज साल्ट का MS सोडियम ग्लूटामेट हाँ इस तरह का कोई उसका नाम है। वो बेसिकली क्या करता है कि अगर वो आपने किसी खाने में डाल दिया ना तो खाना ज़्यादा खाया जाएगा। क्यों कि अल्लाह ताला ने मैदे में ये सिस्टम रखा हुआ है कि जब ये बढ़ता है तो ये दिमाग को मैसेज भेजता है कि भाईजान बस का अब बस कर दो, ठीक है। मोनोसोडियम ग्लूटामेट, मोनोसोडियम ग्लूटामेट, लेकिन वो जो मोनोसोडियम ग्लूटामेट है वो उस मैसेज को ब्रेन की तरफ जाने नहीं देता, तो आदमी खाता रहता अब आप इसको ये चाइना नमक कहते हैं यार, चाइना साल्ट इसको कहते हैं। सर ये मैंने इसके बाद सुना भी है कि ह्यूमन में भी साइड होता है वो पेंसिल ना, हाँ। तो ये जो नस है दिमाग की इसको ठंडा भी करता है। हाँ तो ये जी। बात सच है? नहीं, नस को ठंडा नहीं करता बल्कि दिमाग के जो नसें हैं जो उनको एक्टिवेट करता है। एक्टिवेट जब एक्टिवेट करेगा तो होगा क्या कि वहां से इसको मैसेज आएगा रेस्पिरेटरी सिस्टम के पास कि भाई आप ज्यादा म्यूकस पैदा करें, ज्यादा म्यूकस पैदा होने से वहां से म्यूकस का इखराज आसान हो। और यहाँ पे एक चीज और भी याद रखें इमरान भाई जी सर कि जो गोवा फेंसिंग है ये ओवरऑल ब्रेन को एक्टिवेट करता है। मतलब ये जो वेगस नर्व तो इसका एक काम है, लेकिन ये ओवरऑल जो ब्रेन फंक्शनिंग है ये उसको एक्टिवेट करता है। ठीक है। अच्छा आप वैसे ये DMG वालों की ये स्ट्रेटजी देखें कि मतलब आमतौर पर हम क्या समझते हैं कोई नॉलेज ही, लेकिन ये कि आप Difference create- नॉलेज को जो है ना जी ये ऐसे डुगडुगी भी जाते हैं कि आप ये सीन हो जाता है, ठीक है। तो यही आपने फील्ड में काम करना है, ठीक है। क्यों नहीं डॉक्टर साहब? सर ये स्लाइड में मिल जाएंगे जी ये मिल जाएंगे।
अच्छा जी, अब आते हैं वो जो आपका क्वेश्चन था ब्रोंकोडायलेटर पे ना। अच्छा जी, ब्रोंकोडायलेटर जो है इसका म्यूकस से कोई काम नहीं है, ठीक है। ब्रोंकोडायलेटर का म्यूकस से कोई काम नहीं है, ठीक है। इसका काम है मसल्स के साथ, ठीक है, मसल्स, और वो मसल्स जो रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर मौजूद है, रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर जो मसल्स मौजूद है उनके साथ इसका काम है, ठीक है। अच्छा, ये देखिएगा कि ये नॉर्मल, अगर आप बात करें नॉर्मली, जो अगर आप इसको आप समझें कि ये चिकन के जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसका एक हिस्सा है, ठीक है। आप ये देखिए कि ये नॉर्मल इसकी कंडीशन है, ये इसके मसल्स हैं और ये उसकी गिर्द लाइनिंग है। आप देख सकते हैं कि ये इसके अंदर स्पेस मौजूद है। बेसिकली ये स्पेस इस्तेमाल होती है ऑक्सीजन या गैसेस की एक्सचेंज के लिए, ओके। लेकिन अगर ये किसी वजह से प्रॉब्लम आ जाए तो आप ये देखेंगे कि ये जो मसल्स हैं ये श्रिंक करने लग गए हैं, ठीक है, ये अंदर की तरफ हो गए हैं। इस प्रोसेस को कहते हैं कंस्ट्रिक्शन। इसको क्या कहते हैं? कंस्ट्रिक्शन। और अगर आप कोई ब्रोंकोडायलेटर देते हैं तो वो इसको पहले वाली सूरत में लाता है, इन मसल्स को डायलेट करता है, वो कहलाता है ब्रोंकोडायलेटर। समझ आइए इस बात की, है जी कि नहीं? डॉक्टर साहब, इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि ये जो फेफड़े हैं ये ब्रोंकाई से मिलकर बने हुए हैं। यस, ये ब्रोंकाई की ही बेसिकली एक, मैंने यहाँ पे, मैं उसकी तरफ जाना नहीं चाहता था, लेकिन ये ब्रोंकाई है, ठीक है, ब्रोंक्यूल या ब्रोंकाई है, जिसके अंदर ये मसल्स हैं उसके, और ये जो स्पेस है बेसिकली ये गैसेस की एक्सचेंज के लिए इस्तेमाल होती है। और अगर यहाँ पर कोई किसी किस्म का रेस्पिरेटरी स्ट्रेस है, अब ये जगह तंग होगी ना गैसेस की एक्सचेंज के लिए, दम घुटेगा कि नहीं घुटेगा, ठीक है। जो लोग दमे के मरीज होते हैं उनके अंदर ये वेजो कंस्ट्रिक्शन हो जाती है, ये वाली, ठीक है, ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन, सॉरी, ये जो ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन है उनका सांस उखड़ने लग जाता है। दमे के मरीज हो गए, टीबी के मरीज हो गए, ठीक है। तो इसको कोई चीज जो नॉर्मल पोजीशन पे लाएगी वो क्या कहलाएगी? ब्रोंकोडायलेटर। डायलेट करना, खोलना, एक्सपेंड करना। सर, ये जो अमल है वो जो सेल अंदर की तरफ चले जाते हैं, ये सब ट्रैकिया में होगा कि होता है या लंग्स में भी होता है? ये लंग्स के अंदर हो रहा है, ट्रैकिया में कुछ नहीं होगा ये। सर, ये जो मसल है इसकी तो अपनी एबिलिटी है ना कि इसने कॉन्ट्रैक्ट होना है, रिलैक्स होना है। जब ये मसल श्रिंक होता है तो आप, मैं उसके मैकेनिज्म पे आ गया तो मसल आप पूछ रहे हैं मसल क्यों श्रिंक होता है, ये मैं बताता हूँ। मतलब अगर वो इसका पूरा श्रिंक हो गया तो ब्रोंकोडायलेटर ही उसको देना मुझे अगर आप 1 मिनट देंगे ना मैं आपको इसका प्रॉपर जवाब दूंगा, ठीक है। इसको अभी छोड़ देते हैं, तो इसके लिए ये स्लाइड है। अच्छा, ये थोड़ी मुश्किल स्लाइड है, ये पेशावर है। ये थोड़ी मुश्किल स्लाइड है, और इसको ये अब आपके सवाल का जवाब मैं दूंगा कि होता क्या है, क्यों मसल्स जो हैं वो सिकुड़ने लग जाते हैं। अब ये देखिएगा कि खुलिये के अंदर, ये सेल के अंदर सारा कुछ हो रहा है। सर जी, मैं सॉरी, सेल है ये। इमरान साहब, ये ऊपर जो लाइन लिखी हुई है इंग्लिश में, ये पढ़े जरा। An illustration of the mechanism by which Salbutamol and aminophylline may cause bronchodilation through ठीक है। यानी कि आप ये देखें कि साइंसदान जो है वो कितने आली ज़र्फ होते हैं कि वो ये नहीं कहते कि यही मैकेनिज्म है, उसने कहा कि ये भी एक मैकेनिज्म इसका हो सकता है, ठीक है। ये रिसर्च पेपर का ये मैंने रेफरेंस है, ये पिक्चर उधर से ली है मैंने, ये मैंने खुद नहीं बनाई। इसलिए ना मतलब हमें भी जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है, अगर उसमें कोई नई इंफॉर्मेशन ऐड हो रही है तो उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। अच्छा इशफाक साहब, ये बड़ी बारीक बात है, मैं आप भी मेरे लिए दुआ करें कि ये बात मैं कन्वे कर सकूं आपको। बात शुरू होती है एटीपी से, ठीक है। ये खुलिया है, कोई भी ये जो आप समझे कि रेस्पिरेटरी सिस्टम का ये एक सेल है, उसके अंदर एटीपी जो है वो तब्दील होती है एएमपी में। एटीपी हम कहते हैं एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट को, ठीक है। एटीपी कहते हैं एडिनोसिन
इशफाक साहब मैं डॉक्टर इशफाक साहब ने सवाल पूछ के सानू मलवा छड़े चंगा भला सीधे गल्लां सन हैं। ये वही है एटीपी पंप। हाँ, ये एटीपी जो है ये सेल की करेंसी है ना, एनर्जी करेंसी है। इमरान साहब को सुबह का पंप याद आ रहा है, हर बात पे पंप कहते या हैं पेट्रोल पंप, ये एनर्जी करेंसी है, ठीक है। खुलिए की जो एनर्जी करेंसी है वो एटीपी की शक्ल में होती है, और जब ये कंज्यूम होती है ना जी, तो ये एएमपी की शक्ल में आ जाती है, ठीक है, यानी एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट। आइए आपको खुलिए की सैर कराते हैं, ठीक है। एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट की शक्ल में तब्दील जब ये खर्च होती है, किसी भी रिएक्शन के अंदर ये इस्तेमाल होती है, लेकिन ये सिंपल एएमपी नहीं है, ये है साइक्लिक एएमपी। सी जो लगा हुआ है ना इसके साथ, ये है साइक्लिक एएमपी। अब यहां पर एक एंजाइम मौजूद होता है जिसको कहा जाता है फास्फोडाइएस्टरेज। फास्फोडाइएस्टरेज पहला स्टेप ये था कि एटीपी सीएएमपी में चेंज होती, फास्फोडाइएस्टरेज इसके ऊपर रिएक्ट करता है सीएएमपी पे। एक एंजाइम है फास्फोडाइएस्टरेज, वो सीएएमपी पे अमल करेगा, और मैं दरमियान वाला स्टेप छोड़ देता हूं, वो इंट्रासेलुलर कैल्शियम के लेवल को कम कर देता है। और आपको पता है कि अगर ये कैल्शियम का लेवल कम हो तो मायोसिन का पता है ना, जो मसल्स के अंदर मौजूद होती है, कैल्शियम इसलिए रिक्वायर्ड है कि वो मसल्स की कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करवाती है। तो ये कैल्शियम का कम या बेश होना मसल्स की कंट्रैक्शन या उसके ऊपर जो है असरअंदाज होगा। मैं बात को दोबारा करता हूं, कोई भी किसी भी किस्म के मसल्स हैं, वो खुद से उसका काम जरूर है, लेकिन उसको सुकड़ने के लिए और फैलने के लिए कैल्शियम आयंस की जरूरत होती है। कोई भी हमारा जो मसल है ना, ये ऐसे नहीं काम करता, इसको कैल्शियम की जरूरत है, ठीक है। और किसी वजह से अगर कैल्शियम की फराहमी बंद हो जाए तो मसल्स जो है वो फैलने सुकड़ने की सलाहियत से महरूम हो जाते हैं। खुलिए के अंदर ये काम होता है कि ये जो साइक्लिक एएमपी है, ये इसके ऊपर फास्फोडाइएस्टरेज जो है वो काम करता है, ठीक है, जिसकी वजह से ये इसकी ना जी परेशानी बन जाती है कैल्शियम की। अमाइनोफाइलिन क्या करती है, वो इस एंजाइम को रोकती है। जब इस एंजाइम को रोकेगी तो ये सीएएमपी जो टूट रहा था एएमपी में चेंज, यानी ये जब फास्फोडाइएस्टरेज पे काम करता है ना, तो दो चीजें बनाता था, एक एएमपी बना देता था, एक प्रोटीन काइनेज, एक और एंजाइम बना देता था काइनेज ए। थोड़ा मुश्किल कॉन्सेप्ट है यार, जरा प्लीज दोबारा से आऊं तो क्या है, थोड़ा ये खुलिया है। मैं जरा एक मिनट बस इसको क्लोज कर दूं। क्या हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि अमाइनोफाइलिन फास्फोडाइएस्टरेज को इनहिबिट करके ब्रोंकोडाइलेशन करता है? यस, रिलैक्सेशन ऑफ एयरवे स्मूथ मसल सेल्स। अगर इस बाकी सारे को छोड़ दें, अमाइनोफाइलिन फास्फोडाइएस्टरेज को इनहिबिट करेगा, जिसकी वजह से एयरवेज के जो स्मूथ मसल सेल्स हैं वो बेहतर होंगे और ब्रोंकोडाइलेशन होगी। ये प्रोसीजर है अपना इशफाक साहब, इन सिंपल वर्ड्स। गॉट इट, सीधे ने कह दिया गॉट इट। जक्की साहब, साहब सिर्फ सादा से याद रखें कि अमाइनोफाइलिन फास्फोडाइएस्टरेज एंजाइम को ब्लॉक करके स्मूथ मसल्स को रिलैक्स करती है, जिसकी वजह से ब्रोंकोडाइलेशन होती है। इसको लिख लिखें हैं, चलिए लिखिए अमाइनोफाइलिन। मैं इसको उर्दू में एंजाइम को भी लिख देता हूँ। अमाइनोफाइलिन म्यूजिक देखो ना जी, किस फॉर्म में आता है। फास्फो डाई फास्फोडाइएस्टरेज एंजाइम, ठीक है। इसके ऊपर क्या चीज अमल कर रही है? अमाइनोफाइलिन, ठीक है जी। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि अमाइनोफाइलिन का मोड ऑफ एक्शन दस भाई, तो
सुफियान, आप कहिए कि वो फास्फोडाइएस्टरेज एंजाइम को ब्लॉक करती है, जिसकी वजह से स्मूथ मसल्स जो हैं वो रिलैक्स हो जाते हैं और इसकी वजह से ब्रोंकोडायलेशन हो जाती है। ठीक है, ब्रोंकोडायलेशन मैं बता देता हूं कि माइनोफाइलिन फास्फोडाइएस्टरेज नामी एंजाइम को ब्लॉक करती है, जिसकी वजह से निज़ाम तनफ़ुस में मौजूद स्मूथ मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं और इसके नतीजे में ब्रोंकोडायलेशन का अमल मुकम्मल होता है। निज़ाम तनफ़ुस अच्छा चलो रेस्पिरेटरी निज़ाम तो इसके नतीजे में ब्रोंको डायलेशन का अमल मुकम्मल हो जाता है। ये अच्छा जी, ये इसके अंदर ये सारा कुछ होता है और ये जो मसल्स हैं ये रिलैक्स हो जाते हैं और ये नॉर्मल कंडीशन में आ जाते हैं। तो हमारी प्रोडक्ट के अंदर जो माइनोफाइलिन है ये ब्रोंकोडायलेटर है, जिसका काम सांस की नाली और फेफड़ों से सांस की आमदोरफ्त को बेहतर बनाना है। डायलेटर का मतलब होता है लचक पैदा करने वाला, चौड़ा करने वाला, फैलाने वाला। ठीक है, ये फेफड़ों के उज़लात को सिकुड़ने और फैलने के लिए आसानी मुहैया करता है, जिससे ऑक्सीजन का जिस्म में इंदराज बेहतर तरीके से होता है और गैर ज़रूरी गैसें जिस्म से बाहर खारिज होता है। ठीक है, इसका जो तफसीली मोड ऑफ एक्शन है वो हम ये देख चुके हैं। ये ट्रेकिया में है या लंग्स के अंदर? ये लंग्स के अंदर है। ये लंग्स के हाँ अंदर जी। इस्तेमालात जनाब इसमें मुर्गियों में माइकोप्लाज्मा से होने वाली बीमारियों के अलावा कॉलरा, कोराइजा, इकोलाई और साल्मोनेला के खिलाफ अहम हथियार है। बहुत सारी वायरल प्रॉब्लम्स जैसे कि एनडी, आईवी इन्फ्लुएंजा में हम बात की बड़ी वजह सेकेंडरी इन्फेक्शंस हैं। ठीक है, जो इकोलाई की वजह से होती है। ऐसे मसाइल के दौरान नारेजी का इस्तेमाल इकोलाई का खात्मा करके सांस के निज़ाम को बहाल करके अमवात में वाज़ेह कमी लाने का बाइस बनता है। ठीक है, नारेजी जो है, यानी सेकेंडरी इन्फेक्शंस में भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है और बैक्टीरियल प्राइमरी इन्फेक्शंस जो है जो बैक्टीरिया की वजह से उसमें भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। डोज इसकी जो है वो 1 मिलीलीटर 4 लीटर पानी में है, प्राइस 3 to 5 days और विड्रॉल का पीरियड है 5 से 7। Questions?